अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और सामीन, खुशामदीद है मेरे चैनल के ऊपर। आज हम बिरयानी बनाएंगे, चिकन की नहीं, ना ही मटन की, बल्कि आज बनेगी बीफ बिरयानी। बीफ का पुलाव तो आपने बहुत खाया होगा, बन्नू बीफ पुलाव बहुत फेमस है, मगर अगर आप ये बिरयानी बनाएंगे तो मैं गारंटी के साथ कह सकती हूँ तमाम किस्म के पुलाव वगैरह को आप भूल जाएंगे। इसके लिए हमने पहले बीफ को नमक डालकर और थोड़ा सा पानी डालकर प्रेशर लगा दिया है, जब इतनी देर के लिए कि वो अच्छी तरह से कुक हो जाए। फिर उसके बाद दूसरी तरफ कढ़ाई में प्याज लिया, अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट लिया, साबुत गरम मसाला लिया और उसे अच्छी तरह से फ्राई कर लिया घी में। फिर उसके बाद सुरख मिर्च डाली, नमक डाला, काली मिर्च डाली और सौंठ का पाउडर और थोड़ा सा पिसा हुआ गरम मसाला डालने के बाद उसे भी अच्छी तरह से भूना। इतनी देर भूनना है कि किनारों पर घी नज़र आना शुरू हो जाए। खड़े मसालों को इसमें घी में डालने का फ़ायदा ये है कि ये खुशबू बहुत अच्छी देते हैं। तमाम अज्जा को अच्छी तरह भूनने के बाद उसमें टमाटर डाल के उसे भी अच्छी तरह से भूनेंगे। और एक स्पेशल इंग्रेडिएंट जो कि आपकी बिरयानी को चटपटा बनाएगा और खाने में इसे मज़ीद फ्लेवर को एनहांस करेगा, वो ये इमली का पानी है। इमली के पानी में मैंने काली मिर्च और काला नमक दोनों को अगर आप डालेंगे तो बिरयानी का जो मसाला है बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा और खाने में बिरयानी का जो मज़ा है वो दुबाला हो जाएगा। फिर इसमें पुदीना डालेंगे। पुदीना डालने के बाद उसे अच्छी तरह पकने के लिए रख दिया। जब वो पक गया तो इसमें कुक किया हुआ गोश्त डाल दिया। बीफ डालने के बाद इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। बीफ के साथ थोड़ी सी यखनी भी थी, उसे भी उसी के अंदर डाल देंगे, मसाले के अंदर उसे पकने के लिए रख देंगे और इसे इतनी देर पकाएंगे कि तमाम जो मसाला है, जो पानी है, वो ड्राई हो जाए और यखनी अच्छी तरह से खुश्क हो जाए। फिर उसमें दही डाल देंगे और दही डालने के बाद इसे ढाँप कर रख देंगे। दही को हमेशा डालने के बाद इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि इसे अगर आप चिकन में भी डाल रहे हैं तो इसे कवर कर दें चिकन को भी। इसका फ़ायदा ये होगा कि चिकन या जो मीट है वो अंदर तक उसका जो पीस है वो गल जाएगा और बहुत ही मज़ा आएगा खाने में। दही जो है एक फ़ायदा देती है मीट को गलाने के लिए। आप देख सकते हैं गोश्त तो है वो अच्छी तरह से भुन चुका है। अब इसमें हम हाफ़ बॉयल किए हुए चावल डाल देंगे। इसमें जो खुशबू आ रही है वो अब बयान करना बहुत मुश्किल है, आप इसे सिर्फ लफ्ज़ों में महसूस कर सकते हैं। मगर अगर आप इस किस्म की खुशबू को सूंघना चाहते हैं और अब एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो ये बिरयानी की रेसिपी आपको स्किप किए बगैर देखनी पड़ेगी और ख़ुद इस रेसिपी को ट्राई करना पड़ेगा। अब तय लगाने के बाद इसे ढाँप कर रख दें और इसी दौरान अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बिरयानी को अब हम दम दे देंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट के लिए और 15 से 20 मिनट के बाद बिरयानी बनकर बिल्कुल तैयार होगी। आप इसे एंजॉय करें अपनी फैमिली के साथ और खाते वक्त मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।